एक जंगल में एक छोटी सी चिड़िया रहती थी। वह हमेशा सोचती थी, मैं इतनी छोटी हूँ, मैं कुछ भी नहीं कर सकती। एक दिन अचानक जंगल में आग लग गई। सभी बड़े बड़े जानवर डरकर भागने लगे। छोटी चिड़िया अपनी छोटी सी चोंच में नदी से पानी लाकर आग पर डालने लगी। हाथी हंसते हुए बोला, क्या तुम इससे आग बुझा पाओगी? चिड़िया बोली, मैं अपनी तरफ से कोशिश कर रही हूँ। उसकी हिम्मत देखकर हाथी, हिरण और बंदर भी पानी लाने लगे। आखिरकार सबने मिलकर आग बुझा दी।